बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सितंबर का पहला हफ्ता आने वाले मज़ीद 6 से 7 रोज़ के दौरान मुल्क भर का मौसम के सारे कौन से इलाकों में मज़ीद बारिश का इम्कान है और समुद्री तूफ़ान के ज़ेर असर मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मज़ीद मानसून की मूसलाधार बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। महकमा डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक सितंबर का पहला हफ्ता आने वाले 2 से 3 रोज़ के दौरान 3 सितंबर तक मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा, जबकि 3 सितंबर से बारिशों का एक और नया ताकतवर सिलसिला मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में दाखिल होगा, जिसके बायस मुल्क भर में मानसून की मज़ीद मूसलाधार बारिश का इम्कान है। ताहम आने वाले मज़ीद 12 से 24 घंटों के दौरान कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान, खैबर समेत पंजाब में कहीं कहीं, जबकि कराची समेत सिंध और बलूचिस्तान के चंद इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ मज़ीद बारिश का इम्कान है, जबकि इस दौरान कराची समेत सिंध और बलूचिस्तान की साहिली पट्टी पर समुद्री तूफ़ान के ज़ेर असर तूफ़ानी हवाओं के साथ मानसून की मूसलाधार बारिश का इम्कान है। जबकि किसान शहरी नोट फरमा लें कि आने वाले 12 घंटों के दौरान तूफ़ानी बारिशों के ये लंबे सिलसिले मुल्क के ज़्यादातर इलाकों से ख़त्म हो जाएंगे, जबकि आने वाले 2 रोज़ के दौरान यानी 2 सितंबर तक मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क रहने के बाद 2 सितंबर शाम रात से लेकर 3, 4 और 5, 6 सितंबर के दौरान मगरबी और मानसून बारिशों के नए सिलसिलों के ज़ेर असर मुल्क भर में मानसून की मज़ीद मूसलाधार बारिशों के इम्कानात बन चुके हैं।